अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं गैजेट्स क्वालिटी प्रो। मैं हूं दोस्तों। इस वीडियो में आपके सामने अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूं नोकिया 6 की। तो ये आप देख सकते हैं नोकिया 6 मेरे पास पहुंच गया है, तो जिसका भी आपको भी इंतज़ार था, मुझे भी। तो ये देखिए, तो अभी ये मैंने टेलीमॉर्ट से मंगाया है, जो पाकिस्तान में ऑनलाइन एक शॉपिंग की वेबसाइट है। तो यहाँ पे जो मैं इसे पहली दफ़ा देख के जो परेशान हो रहा हूँ वो ये है कि यहाँ पे ये इंटरनेशनल मॉडल नहीं लग रहा मुझे कहीं पे भी। इसको खोलेंगे तो बाद में मज़ीद पता चलेगा। यहाँ पे तो आप देख सकते हैं कि एंड्रॉयड 7 नोगट और ये 4G LTE, बाकी सब कुछ जो चाइनीज़ या जापानी कुछ लैंग्वेज में लिखा हुआ है। और यहाँ भी आप ये देख सकते हैं कि क्वालकॉम स्नैपड्रैगन डोलबा एटॉमस वगैरह कुछ लिखा हुआ है। तो सबसे पहले जो है इसे ऐसे ही खोल लेते हैं। ये है जी नोकिया 6। तो इसमें कोई सील वगैरह भी नहीं है, तो ये आप देख सकते हैं। चलें जिसे खोले थे। वैसे ये इसकी कीमत जो है ये 36 से समथिंग में ये मुझे मिला है। तो इसे अभी खोल लेते हैं। तो वैसे ये आप देख सकते हैं, अभी ये है जी डिवाइस। बॉक्स के ऊपर से ये देखें ऐसे नोकिया 6 जैसे एज है, इस तरह का कुछ डिज़ाइन था। तो चलें, ये है जी डिवाइस। काफ़ी अच्छा फील हो रहा है मुझे तो ये नोकिया को काफ़ी अरसे बाद। मैंने भी 4-5 साल बाद इसे ख़रीदा है। तो इसमें ये आप देख सकते हैं थोड़े से फिंगरप्रिंट जो ऑलरेडी इसके बॉक्स से मुझे मिले हैं थोड़े से। अच्छा जी, इसको एक बार साइड पे रखते हैं। तो बाकी इसमें जो कंटेंट है बॉक्स की, ये सेम एजेक्टर एक, और इसके अलावा ये कुछ डॉक्यूमेंटेशन है। तो अभी यहाँ कुछ स्टफ़ होगा। ये एक अच्छी पैकिंग है, नई तरह की कुछ। तो यहाँ पे हेडफोन है, बिल्कुल ही सिंपल क्वालिटी के, जो अभी तक का मेरा इंप्रेशन है यहाँ पे। ये आप देख सकते हैं बिल्कुल सिंपल है, कोई इनके ऊपर जो है वो ईयरबड वगैरह नहीं है। ये स्टैंडर्ड जो है एक केबल है, माइक्रो USB, ये आप देख सकते हैं। और इसके अलावा चार्जर भी इसके अंदर ही होगा। तो ये इसके अंदर ही है चार्जर, यहाँ से निकाल लेते हैं। ये है जी एक चार्जर, ब्रेक पेन वाला तो नहीं है ये, लेकिन इसकी रेटिंग जो अभी वो देख लेते हैं। बहुत ही बारीक सा जो यहाँ पे प्रिंटिंग हुई है। तो फिर भी यहाँ पे जो 2A लिखा हुआ है, 2 एम्पेयर का ये इसका चार्जर है। और इसके अलावा बॉक्स में जो कुछ भी नहीं है, ये आप देख सकते हैं। तो चलें अभी जो है इन सभी चीज़ों को एक साइड पे रख के जो है डिवाइस को देखते हैं। तो ये है जी डिवाइस। इसके ऊपर पीछे कोई कहीं भी जो है प्रोटेक्टर वगैरह नहीं लगा हुआ। तो दोस्तों अब इसका जो है कुछ डिज़ाइन की और इसमें स्पेसिफिकेशन की बात कर लेते हैं। सबसे पहले इसकी बैक से शुरू होते हैं। यहाँ पे आपको 16 मेगापिक्सल का कैमरा मिलता है f2.0 अपर्चर के साथ। तो जिसमें शायद लो लाइट में इतनी ज़्यादा अच्छी फ़ोटो ना आए, वो बात हम चेकआउट करेंगे। इसके अलावा यहाँ पे ड्यूल टोन LED फ्लैश है। यहाँ पे आपको जो है प्रोसेसर मिलेगा स्नैपड्रैगन 425 1.4 ऑक्टा कोर, 4GB रैम के साथ। बैटरी जो है 3000 mAh है। और इसके अलावा इसके फ्रंट पे आए तो यहाँ पे 5.5 इंच आपको इसका डिस्प्ले मिलता है 1080 1920 रेजोल्यूशन के साथ। 8 मेगापिक्सल इसके ऊपर फ्रंट पे कैम है। और इसके अलावा इसमें जो बाकी सेंसर वगैरह वो हम किसी और वीडियो में चेक करेंगे। तो फिलहाल के लिए अभी इसमें जो है बाकी डिज़ाइन चेक कर लेते हैं। यहाँ पे आपको नीचे इसमें कुछ एक स्पीकर है, चार्जिंग के लिए पोर्ट है, माइक है। और यहाँ पे टॉप पे एक जो है सिम की ट्रे है। तो अभी जो मैं इसे निकाल के आपको दिखा देता हूँ। तो ये आप देख सकते हैं ये हाइब्रिड ही है, जिसमें आप एक सिम और एक कार्ड जो है वो यूज़ कर सकेंगे। ड्यूल सिम प्लस कार्ड नहीं यूज़ कर पाएंगे। इसके अलावा अगर आप टॉप पे देखें तो यहाँ पे आपको एक हेडफोन जैक है मिलता है वो, और यहाँ पे वॉल्यूम रॉकर और पावर बटन। इस साइड पे और कुछ नहीं है। इसका ये जो वीडियो माइक है, जिसे आप देख सकते हैं, जिसे एक्टिव नॉइस कैंसलेशन माइक भी बोलते हैं। तो अब इसमें सबसे पहले इसको ऑन करते हैं, इस फ्लैगशिप को। तो इसको अभी मैंने जो है ऑन पे लगा दिया है, आप देख सकते हैं। पावर्ड बाय एंड्रॉयड, मैं सोच रहा था शायद नोकिया लिखा आएगा। तो ये आप देख सकते हैं। अब इसकी जो बूट स्क्रीन है, आई थिंक काफ़ी टाइम लगेगा इस पे शायद, बल्कि ये है जी अब नोकिया आ चुका है। यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे ये स्टार्टअप पे पूछ रहा है कि आप फिंगरप्रिंट ऐड करेंगे। तो हम बिल्कुल जो फिंगरप्रिंट ऐड करेंगे इसको
पैटर्न के साथ। तो ये इसको मैंने सेट करना शुरू कर दिया। तो ये है जिसको शुरू हो चुका है। ये इसको अभी रजिस्टर कर रहा है फिंगर को। तो हल्की सी जो फीडबैक नीचे से आ रही है, छोटा बिल्कुल, ये आप देख सकते हैं छोटा सा इसका ये बटन है, जिस वजह से इसे थोड़ी सी ये परेशानी हो रही है। ये खुद भी काफ़ी कोशिश कर रहा है अभी। इतनी देर में तो ये नहीं होना चाहिए था फास्ट। ये आप देख सकते हैं कि फिंगरप्रिंट छोटा होने की वजह से ये होम बटन जो है इसका, ये सिर्फ बहुत छोटा सा है, तो इस वजह से ये बार बार ये कह रहा है कि मूव योर फिंगर स्लाइटली ऐड ऑल द डिफरेंस वगैरह वगैरह। तो ये 100% जो है केयरफुली वो हो चुका है। तो अब इसे नेक्स्ट करते हैं। यहाँ से सेटअप लेटर वगैरह जो कुछ भी है फिनिश। कंग्रेचुलेशन यू आर रेडी टू गो। लें जी, अल्लाह अल्लाह करके जो है नोकिया 6 स्टार्ट हो चुका है। तो ये आप देख सकते हैं जी। इसकी ब्राइटनेस सबसे पहले देखें तो इसकी ब्राइटनेस ये है जिसकी फुल ब्राइटनेस यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो इसके बाद इसका जो ऊपर ये नोटिफिकेशन पैनल है, ये टॉगल एरिया जिसे आप देख सकते हैं। तो इसके बाद इसमें हम चेक कर लेते हैं इसके कैमरा को। यहाँ पे ये है जिसका कैमरा ऑन हो चुका है। ये आप देखिए, इस तरफ करेंगे स्वाइप तो कोई ऑप्शन नहीं है, इस तरफ भी करें तो कोई ऑप्शन नहीं है यहाँ पे। तो एक फ़ोटो जो मैं क्विकली आपको अभी दिखा भी देता हूँ। तो ये एक फ़ोटो जो आप देख रहे हैं अभी, ये इसी नोकिया 6 से ली गई है। तो इसकी शटर स्पीड है वो भी टेस्ट कर लेते हैं। तो ये ब्रश शॉट बिल्कुल ले रहा है, ये आप देख सकते हैं। लेकिन मैं इसे जहाँ से ये गैलरी खोलने की कोशिश कर रहा हूँ और ये जो है ये बार बार फोकस वहाँ पे कर रहा है। अच्छा जी, तो इसका कैमरा का जो कंप्लीट रिव्यू वो बाद में किसी वीडियो में करेंगे। तो अभी जो है इसका हम बेसिक देख लेते हैं। यहाँ से ऐप ड्रॉअर है इसका कुछ इस तरह। तो इसकी सेटिंग में जो आपको, अगर पाकिस्तानी है तो मैं कहूँगा कि इसकी सेटिंग आपको बिल्कुल जो क्यू मोबाइल है उन टाइप की मिल रही है। यहाँ पे फ़ोन में आएंगे तो सबसे अच्छी बात यहाँ पे जो मुझे पसंद है, यहाँ पे आपका एंड्रॉयड 7 नोकर मिलता है। और इसके अलावा जो है बाकी इसमें यहाँ पे बाकी इसका कंप्लीट रिव्यू, इसका टेस्ट वगैरह सभी कुछ है वो बाद में करेंगे। तो अभी ये इसकी कीमत प्राइस जो 36,000 समथिंग है। ये 32 GB वाला मॉडल है, 4 GB रैम है इसकी। तो इसके अलावा इसके साथ जो फास्ट चार्जर आता है तो हम उसको भी देख लेते हैं। फास्ट चार्जर को लगा के शायद हमें कहीं पे इसकी जो नोटिफिकेशन लाइट है वो मिल जाए। तो ये आप देख सकते हैं बिल्कुल एक नोटिफिकेशन लाइट यहाँ पे ब्लिंक कर रही है ब्लू कलर की। तो बाकी यहाँ पे ब्रांडिंग है, इसके जो है एजेस हैं वो काफ़ी शार्प हैं। इसमें जो बेजल के ये आप देख सकते हैं, ये चमक रहे हैं, जो ये बहुत ही शाइन कर रहे हैं, ये चमक रहे हैं। ये ऐसे जैसे ऊपर से इसे ट्रिम किया गया हो किसी चीज़ के साथ। तो ओवरऑल जो है इसकी ये स्क्वायर शेप बेजल हैं इसकी। तो ओवरऑल डिज़ाइन काफ़ी अच्छा है। तो बाकी इसका जो होम बटन है ये मुझे थोड़ा सा बहुत ही छोटा सा आप देख सकते हैं लगा है, तो जिससे शायद इसमें थोड़ा सा प्रॉब्लम हो कई दफ़ा, लेकिन इतना भी जो है प्रॉब्लम नहीं कर रहा। तो अच्छा है, तकरीबन ऑलमोस्ट फास्ट ही है। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगर आप नए हैं चैनल में पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि उर्दू में स्पीचर्स कंपैरिजन अनबॉक्सिंग कोई भी वीडियो अपलोड हो तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। वीडियो को मुकम्मल देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। खुदा हाफिज़।